अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शाह बहराम। आप कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको पीएलसी की जो पैनल की इंटरनल वायरिंग होती है उसके बारे में बताने की कोशिश करूँगा कि आपका जो मसलन सीपीयू है, कार्ड है, डिजिटल इनपुट कार्ड, डिजिटल आउटपुट कार्ड और इंटरनल जो वायरिंग हुई है रिले से आगे से कैसे जा रहा है, ये सारी चीज़ें ना मैं आपको बताऊंगा। हम पहले बेसिक से स्टार्ट हो रहे हैं, बेसिक से एडवांस की तरफ जाएंगे। तो ये मेरे पास एक पीएलसी पैनल की ड्राइंग है। तो आइए हम शुरू करते हैं। देखें 220 सबसे पहले आप देख रहे हैं 220 वोल्ट एसी, 50 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी। ये 220 वोल्ट एसी सप्लाई आ रही है, ये लाइन न्यूट्रल है और इसके साथ F1 16 एम्पेयर मेन ब्रेकर लगा हुआ है यहाँ से। और इसी ब्रेकर से आगे फिर लूप डाल के 6 एम्पेयर का F2 ब्रेकर लगा हुआ है और इसमें PLC रैक है और यही चीज़ सप्लाई आगे एक्सपेंशन रैक, जो अगला रैक PLC का स्टार्ट हो रहा है उसको पावर जा रही है। फिर आप देख सकते हैं ये नीचे पैनल अर्थ है। उसके बाद ये F3 ब्रेकर 6 एम्पेयर का 220 वोल्ट एसी है, सिंगल फेज ब्रेकर है। इसके बाद है ये रिडंडेंट पावर सप्लाई है, ये फेज है न्यूट्रल, लाइन न्यूट्रल और ये फेज अर्थ है, ये डाटर जो लाइन है। ये दो पावर सप्लाई लगी हुई है और एक इसमें एक जो सप्लाई है वो रिडंडेंट है। और इसके बाद देख सकते हैं ये F7 है 6 एम्पेयर का, ये डीसी पावर सप्लाई फॉर आयो कार्ड्स है। फिर ये दूसरी, ये देख लें F8 ब्रेकर लगा हुआ है 24 वोल्ट डीसी, ये भी डीसी सप्लाई फॉर फील्ड। ये X7 जो है ये देख रहे हैं, इसमें एक पॉजिटिव है और एक नेगेटिव है। X7 जो 0 वोल्ट डीसी के लिए और जो X8 डीबी है, जूम करके दिखाता हूँ। ये देखेंगे X7, X6 सॉरी X8 है, ये 24 वोल्ट डीसी। और फिर X9 है, ये देख लें ये 0 वोल्ट डीसी है। फिर आगे ये X8 X6 24 वोल्ट डीसी, X7 0 वोल्ट डीसी और ये X9 0 वोल्ट डीसी, X8 टीबी जो है 24 वोल्ट डीसी। ये फ्यूज लगे हुए हैं सारे, ये टीबी हैं और जो पॉजिटिव सप्लाई है उसके लिए फ्यूज लगाए हैं, ये सारे फ्यूज हैं। ये दो रिडंडेंट पावर सप्लाई है। F3 6 एम्पेयर का ब्रेकर है, F4 है ये भी 6 एम्पेयर का है। अगर ये रिडंडेंट पावर सप्लाई जब एक में मसला आएगा तो ये ऑटोमेटिक जो दूसरी है रिडंडेंट वाली पावर देना स्टार्ट हो जाएगी। फिर जी F6 ब्रेकर लगा हुआ है 6 एम्पेयर का 220 वोल्ट एसी। फिर ये लिमिट स्विच है, जो आप डोर फ्रंट पैनल लाइट, जब आप पैनल ओपन करते हैं तो इसमें ये लाइट ओपन हो जाती है। फिर यहाँ से आप देख रहे हैं एक फ्रंट है एक रियर है, एक बैक पे लाइट लगी हुई है, इसके साथ भी लिमिट स्विच है। जब आप पीएलसी का या डीसीएस का पैनल खोलते हैं तो उसके साथ लिमिट स्विच लगा होता है और लिमिट स्विच जो ही ऑपरेट होता है नॉर्मली ओपन से क्लोज की तरफ आता है, उसका नॉर्मली ओपन कांटेक्ट यूज किया होता है। जो ही क्लोज होता है तो ये हमारा ये जो लाइट ऑन हो जाती है। और इसी से ये देख लें ये एक फेज उठाया हुआ है, ये फैन लगे हुए हैं, थर्मोस्टेट लगाई हुई है। थर्मोस्टेट के साथ ये फ्रंट फैन पे और रियर फैन, दो फैन लगे हुए टेम्परेचर के साथ है। अब आपने पीएलसी पैनल का जो टेम्परेचर सेट कर देते हैं, फॉर एग्जांपल आपने 40 सेट किया या 35 है, तो जो ही इससे ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ेगा तो ये फैन स्टार्ट हो जाएंगे। ये न्यूट्रल यहाँ से इनकमिंग लाइन से डायरेक्ट दी हुई है और फिर यहाँ से उठा लिए। और इसके बाद ये एक पावर सॉकेट लगाई हुई है कि हमने कोई अपना पीजी लगाना है, पीसी या लैपटॉप वगैरह लगाना है, इस पैनल पे कोई काम करना है, तो यहाँ इसके लिए ये एक सॉकेट दी हुई है और इसका लिए 10 एम्पेयर का ब्रेकर लगाया हुआ है।
और ये 220 वोल्ट AC और न्यूट्रल X10 और ये फ्यूज लगाए हुए हैं आगे, और X11 जो TB और न्यूट्रल के लिए। ये है जी कार्ड 1 ग्रुप A, ये कार्ड का मॉडल है और डिजिटल इनपुट कार्ड है, और ये कार्ड 16 इनपुट का है। ये आप देख सकते हैं, ये 16 इनपुट का कार्ड है। 17 कॉमन है और 18 भी कॉमन है। 17 और 18 पे 0 वोल्ट DC दिए हुए हैं। X61 जो हम पीछे टीवी देख के आए उसमें 24 वोल्ट DC है। ये इधर नेगेटिव दी हुई है, और ये जो पॉजिटिव है सप्लाई वो सारी हमने कॉमन की हुई है। ये रिले है और ये रिले लगी हुई, और ये रिले का कांटेक्ट है। डिजिटल इनपुट को समझने के लिए सबसे पहले आपको रिले का पता होना ज़रूरी है। जब तक आप रिले के बारे में आपको पता नहीं होगा, आप डिजिटल इनपुट को समझ नहीं सकते। इसी तरह डिजिटल आउटपुट है, ये स्विचिंग है बेसिकली, एक रिले के थ्रू स्विचिंग हो रही है। तो जब तक आपको रिले के बारे में पता नहीं होगा, आप डिजिटल इनपुट और डिजिटल आउटपुट को समझ नहीं सकते। तो इससे पहले सबसे पहले आप रिले देखें। ये रिले इस तरह की होती है, ये इसके पॉइंट हैं। आप 9 और 12 या 11-12, 11-1 भी हो सकता है। ये देख रहे हैं, ये नॉर्मल क्लोज कांटेक्ट है, और ये दूसरा 9 इसका कॉमन होगा, और 5 है या 14 है, ये इसका नॉर्मली ओपन है। ठीक है, इसी तरह फिर अगला फिर कांटेक्ट शुरू हो गया। 12-4, ये जो अंडर ब्रैकेट के अंदर है ये पढ़ सकते हैं। 12 ये 4, ये हर रिले के ऊपर ये कॉमन एक स्टैंडर्ड है और एक कॉमन नंबर है। हर रिले पे यही आपको नंबर मिलेगा। ये नॉर्मल क्लोज है। इसी तरह ये 8 है, 12-8 नॉर्मली ओपन है, और ये A1 और A2 कोयल है, या 13-14 भी आप ले सकते हैं। ये 12-4 नॉर्मली क्लोज कांटेक्ट है, और 12-8 नॉर्मली ओपन है। जब आप इस रिले को कोई सप्लाई नहीं दे रहा है, इस ऐसे जैसे मैं आपको पिक्चर में दिखा रहा हूँ, जब इस पे पावर नहीं है, जैसे अभी ये पड़ी हुई है, तो ये क्या होगा, 9 और 1 ये पॉइंट आपस में नॉर्मली क्लोज है, और 9 और 5 ये ओपन है। इसी तरह ये 12 और 4 ये क्लोज पॉइंट है, और 12 और 8 ये भी नॉर्मली ओपन है। अब जब A1 और A2 और या 13-14 पे जब सप्लाई आएगी, जो ही सप्लाई आएगी, तो ये रिले इसके अंदर एक कॉयल लगी हुई है और एक मैग्नेटिक प्लंजर लगा हुआ है, तो ये क्या होगा, उससे एक्सट्रैक्ट होगा, और ये जो है 9 और 5 आपस में नॉर्मली क्लोज हो जाएगा, और ये वाला पॉइंट 9-1 वाला पॉइंट ओपन हो जाएगा। सेम इसी तरह इसमें भी ऐसे होगा। और आगे ये देखें, ये पॉइंट है 1, 4, 5, 8, ये देख 1, ये देख 1, 4 नॉर्मली क्लोज है, और 1, 8 नॉर्मली ओपन है। देख 1, 4 नॉर्मली क्लोज थे, और 5, 8 नॉर्मली ओपन, 5, 8 नॉर्मली ओपन। ये देख लें, 8 है, ये 5, 8 नॉर्मली ओपन है। ये देखें, ये 5 और ये देख लें 8, ये नॉर्मली ओपन है। नौ 12, ये 13-14 है। समझ आ गई। 1, 4, 5, 8, 9, 12, 13-14 ये रिले है। ये कॉयल है 24 वोल्ट 10 एम्पेयर है। ये जो कांटेक्ट की रेटिंग है, जब तक ये आप इतनी नन्ही मुन्नी रिले के बारे में नहीं सीखेंगे, तो आप डिजिटल इनपुट
और आउटपुट को नहीं समझ सकते। तो आप मेरे जो न्यू टेक्नीशियन हैं, जो उनको सबसे पहले रिले के बारे में पता होना चाहिए कि इसमें जो रिले के कांटेक्ट हैं, नॉर्मली ओपन कांटेक्ट कौन से हैं, नॉर्मली क्लोज कांटेक्ट कौन से हैं। जब तक आप ये रिले को नहीं देखेंगे, आपको रिले का नहीं पता होगा, आप कभी भी डिजिटल इनपुट और डिजिटल आउटपुट को समझ नहीं सकते। आप इलेक्ट्रिकल में चले जाएं, इंस्ट्रूमेंट कंट्रोल में चले जाएं, रिले से आपका पीएलसी या डीसीएस से सारी डिजिटल इनपुट डिजिटल आउटपुट सिग्नल रिले के थ्रू ही स्विचिंग हो रही है। अब ये पहली इनपुट है हमारी, 16 इनपुट का कार्ड है, ये पहली इनपुट है। इसमें क्या किया हुआ है कि ये जो आपको पता है डिजिटल इनपुट है, ये एक फीडबैक है, फीडबैक के तौर पे यूज हो रहा है। आप जहाँ भी चले जाएं, आपकी फॉर एग्जांपल कोई मोटर है तो उसके लिए फीडबैक आपको चाहिए होगी कि स्टार्ट हुई या नहीं हुई। इसी तरह कोई एमओवी है, उसमें जो ना उसमें भी फीडबैक, ओपन की फीडबैक है, क्लोज की फीडबैक है, तो ये इसलिए हम इसको इसमें फीडबैक यूज कर रहे हैं। तो ये देखें, ये आप देख लें, ये क्या है, कंटेक्ट है। ये जो पीएलसी की 6.1 टीबी है, 24 वोल्ट डीसी है, ये इसके अपने हैं। जो ही कॉन्टैक्ट क्लोज होता है तो इसको ये कॉन्टैक्ट क्लोज होने से इसके अंदर जो लाइट है एलईडी जो आपके कार्ड पे है 1 2 3 हर इनपुट की लाइट है वो ऑन हो जाती है। और जो इसी तरह सॉफ्टवेयर है उसमें भी लाइट मिलती है, उसमें कॉन्टैक्ट क्लोज हो जाता है। तो इसमें क्या किया हुआ है, ये है जी हमारी कॉयल है जो 1314 ये A1 है। तो ये इसमें 0 वोल्ट डीसी जो है, हमने सारे रिले इसका ना 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 इनपुट का कार्ड है, ये देख लें, और 16 इसमें रिले लगी हुई। और इन सब का ना क्या किया है, ये जीरो जो है इसके वोल्ट है डीसी सबको कॉमन कर दिया। इसकी जो A2 है कॉयल 14 नंबर पे, हमने ये देख लें सबको कॉमन कर दिए, एक पावर दे दी है। और जो है आपकी 24 वोल्ट, और ये देख लें ये 24 वोल्ट 8.1 डीसी से है। ये क्या है, ये फील्ड से कंटेक्ट जब क्लोज होगा, ये देखें जी आईडी फैन बी फीडबैक है। जब हमारा इंड्यूस्ड ड्राफ्ट फैन है बॉयलर का स्टार्ट होगा, तो ये इसके आगे कंटेक्टर लगा हुआ है, कंटेक्टर लगा हुआ है कहाँ, ब्रेकर में, ब्रेकर से जिससे आगे जो अगला कंटेक्टर है जो ही क्लोज होगा तो क्या होगा, ये सप्लाई वापस घूम के यहाँ से होती हुई एक दो एक पे हमने सप्लाई दी है 8.1 24 डीसी, और ये वापस यहाँ से घूम के 2 से होती हुई ये आपकी रिले पे आ जाएगी। रिले के 13-14 रिले की कॉयल को जब ये 24 वोल्ट आएंगे तो क्या होगा, ये कांटेक्ट इसी रिले का कांटेक्ट है। ये टैग देख रहे हैं आप, 1R1, ये देख 1R1, ठीक है, C1A1 R1 8 ये इसका टैग है। और ये इसी जब ये कांटेक्ट ये रिले कॉयल को सप्लाई आ गई, ये कांटेक्ट क्लोज होगा, हमें फीडबैक आ जाएगी, जो हमारा जो है आईडी फैन स्टार्ट हो गया है। इसी तरह ये आगे आईडी ट्रिपिंग के लिए भी हमने लिया हुआ है, फीड पंप है। जब ट्रिप हो जाएगा तो इसके 95-96 जो है इसकी ट्रिपिंग की रिले वहाँ से कांटेक्ट उठाया हुआ है। तो इसी तरह ये देखें, ये ज़ीरो हमने पूरा कॉमन किया हुआ है, और यहाँ से हमने इसको 24 वोल्ट दिए हुए हैं। ये देखें यहाँ से घूम के ऐसे होती हुई ये सप्लाई ये वापस आएगी। ये रिले जब जो ही लगेगी 13-14, और इसी का कांटेक्ट आगे क्लोज हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूँ आपको डिजिटल इनपुट की भी सिग्नल की समझ आ गई होगी। ये फीडबैक है, ये आईडी फैन फीडबैक है, ये स्पेस पेयर है, और इसी तरह ये ट्रिप है, ट्रिप का सिग्नल भी आ रहा है।
इसी तरह आ जाते हैं जी डिजिटल आउटपुट कार्ड की तरफ। तो ये देखें जी, ये आउटपुट कार्ड है, इसमें उल्टा हो रहा है। उसमें डिजिटल इनपुट में कॉन्टैक्ट यूज हो रहा था, और डिजिटल आउटपुट में क्या हो रहा है, ये आप देख रहे हैं रिले है। ये 0 वोल्ट डीसी है। ये इसकी जो रिले की कॉयल है 13-14, ये सब को कॉमन कर दिया है। 7.2 टीवी से हमने ये 0 वोल्ट डीसी उठाए हैं, और ये सारे हमने कॉमन कर दिए हैं। ये कॉमन आके, ये कॉमन, और ये देखें जी 17 पे कॉमन है, 18 पे क्या है जी, टीवी 6.2 24 वोल्ट डीसी पास्ट ऑफ सप्लाई 18 पे दे दी हुई है। और जो अब क्या होगा जब डिजिटल आउटपुट सिग्नल आएगा, डिजिटल आउटपुट क्या है जी, एसओवी को हम जो है आउटपुट है 0 1 है, ये 24 वोल्ट जा रहे हैं किसी तरफ, आप 24 वोल्ट दे सकते हैं, 220 दे सकते हैं। एसओवी है कोई पर्जिंग के लिए लगाया, तो एसओवी क्या है जो वो कॉयल ही है ना, उसकी भी उसको भी 24 वोल्ट चाहिए, तो इसके लिए डिजिटल आउटपुट होगा। फिर लेवल डीओ फॉर टर्बाइन अलार्म, डिजिटल आउटपुट, ये भी डिजिटल आउटपुट है। फिर आईडी फैन स्टार्ट स्टॉप, क्योंकि स्टार्ट करने के लिए भी हमें 24 है वोल्ट चाहिए ना, वहां पे भी कंडक्टर लगा हुआ है। किसी रिले चाहिए ना, रिले एनर्जाइज होगी, उससे आगे जो किसी को हम पंप को स्टार्ट करने के लिए आईडी फैन को, मोटर को, तो वहाँ क्या होगा, उसके जो उसकी कोयल है, जब मैग्नेट कॉन्टेक्टर है, वहां पे हम उसके उसको एनर्जाइज कर रहे हैं, तो उसकी उसी से हमारा ये पंप स्टार्ट हो गया। तो इसके लिए डिजिटल आउटपुट है। फीड पंप स्टार्ट करने के लिए ये भी डिजिटल आउटपुट हमारी कमांड है। तो इससे क्या होगा, ये जो जो ही हम डिजिटल आउटपुट कमांड जाएगी, ये रिले एनर्जाइज होगी, और इसी का ये कांटेक्ट हमने यूज किया हुआ है। ठीक है, ये देख लें, ये एसओवी पर्जिंग के लिए ये हम इस 12 इस कांटेक्ट पे ये देंगे, और ये जो ही ये कांटेक्ट क्लोज होगा, इस यहाँ पे हम पावर दे देंगे, ये घूम के जो ही क्लोज होगा, ये है। इसके लिए हमने डिजिटल आउटपुट में क्या किया हुआ है, यहाँ पे वायरिंग की हुई है, जो ये एसओवी फील्ड में लगा हुआ है, उसमें हमने इसको जो है डायरेक्ट दे दी हुई है कॉमन, या इसमें हम 220 भी गुजार सकते हैं और 24 वोल्ट डीसी भी। फॉर एग्जांपल अगर 220 का एसओवी लगा हुआ है, तो हम क्या करेंगे कि उसको जो न्यूट्रल और डायरेक्ट दे देंगे, और ये 2 है जो ना, वो इस टीबी पे देंगे, यहाँ से इस टीबी पे, यहाँ से यहाँ पे पावर खड़ी हुई है, जो ये कांटेक्ट क्लोज होगा, ये घूम के वहां से इधर आ जाएगी, या इधर दे दें हम पॉजिटिव सप्लाई 220, कांटेक्ट क्लोज होगा, ऐसे घूम के 2 से होती हुई वापस एसओवी तक चली जाएगी, और जो इसका न्यूट्रल है वो इसको डायरेक्ट दी हुई है। और ये एसओवी जो पर्जिंग हो रही है, ये जो ही ये डिजिटल आउटपुट आएगी, ये रिले पे, रिले एनर्जाइज होगी, इसकी कॉयल कॉयल एनर्जाइज होने से इसका कांटेक्ट लगेगा, कांटेक्ट लगने से एसओवी को पावर चली जाएगी। इसलिए क्या करना है कि आप देख रहे हैं कि ये जो इसको न्यूट्रल डायरेक्ट दी हुई है, और जो इसका फेज है, ये 24 वोल्ट भी आप गुजार सकते हैं इस कांटेक्ट से, 220 भी। अगर ये क्या हो रहा है, ये जो ही यहाँ से हम इसको फील्ड में, ये सिस्टम के अपने वोल्टेज घूम के आ रहे हैं, यहाँ पे हम इसको 220 वोल्ट दे देंगे, और यहाँ से जो ये कांटेक्ट क्लोज होगा, ये 2 से इधर आ जाएगा, या ये 1 2 3 4 यहाँ पे हम ऐसे कॉमन कर देंगे, इसको पावर दे देंगे। 1 है, 3 है, 5 है, 7 है, ये सारे जंपर दे के हम 220 भी गुजार सकते हैं, या हम इधर 2400 वोल्ट गुजार देंगे X2 टीबी से, या 7 टीबी से लेके, और यहाँ पे वोल्टेज खड़े होंगे, जो ही हमारा कांटेक्ट क्लोज होगा, ये ऐसे घूम के इसमें एसओवी तक आ जाएंगे।
मैं उम्मीद करता हूँ आपको इस चीज़ की समझ आ गई होगी, और जो इससे अगली वीडियो होगी उसमें मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा कि पीएलसी में जो एनालॉग इनपुट सिग्नल है वो किस तरह यूज़ हो रहा है, एनालॉग इनपुट को कैसे फील्ड तक लेके जा रहे हैं, उसके इंटरनल पैनल में कैसे वायरिंग हुई हुई है, और इसी तरह एनालॉग जो आउटपुट सिग्नल है उसकी पीएलसी पैनल में कैसे वायरिंग हुई हुई है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको डिजिटल इनपुट और डिजिटल आउटपुट सिग्नल की समझ आ गई होगी और कांटेक्ट का भी पता चल गया होगा। आपने सबसे पहले इस रिले के बारे में ज़रूर सीखना है। जब तक ये रिले के बारे में आपको पता नहीं होगा, आप डिजिटल इनपुट सिग्नल को अच्छी तरह से डिजिटल इनपुट और डिजिटल आउटपुट को अच्छी तरह से समझ नहीं सकते। ये डायोड लगे हैं, लाइट एमिटिंग डायोड है, ये एलईडी लगी हुई है इसमें जब पावर आती है तो इसकी लाइट भी ऑन होती है।